अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन, मैं आप सबको ये दिखाने जा रहा हूँ कि क्यों मोबाइल नया लॉन्च किया है कंपनी ने कमांडो 2 नाम का। इसके अंदर 3000 मिली एम्पेयर बैटरी है और एक पावरफुल बैटरी बैंक है। इसके अंदर इंटरनेट भी आप चला सकते हैं और बहुत ही अच्छी टॉर्च लाइट भी। अभी हम इसके अंदर खोलेंगे और इसका आपको दिखाएंगे भी। और 16 GB से ऊपर कार्ड शो करता है और इसके अंदर FM रेडियो, कैमरा, स्मार्ट कैमरा और हर ज़रूरत के फीचर्स हैं जो एक फ़ीचर फ़ोन में होने चाहिए। इसकी कीमत बाज़ार में आपको 2700 मिलेगी, बट आप उसे कस्टमर से वैस करके डिस्काउंट करवा सकते हैं, जिसमें आप 2200 का ये मोबाइल आप ले सकते हैं। मैंने 2150 का लिया क्योंकि मेरी जान पहचान थोड़ी ज़्यादा थी, मेरे दोस्त की दुकान से मैंने लिया। तब इसकी मैं अनबॉक्सिंग करने लगा हूँ। इसके अंदर अब आप देख सकते हैं क्या होगा। ये क्यों मोबाइल है, इसको अनलॉक करते हैं, इसको देखते हैं। देखने में भी सही है, अच्छा है, काफ़ी अच्छी लुक है और इतना दूसरे कमांडो फ़ोन्स की तरह इतना हैवी वेट भी नहीं है और छोटा सा है, लाइट वेट है। टॉर्च भी अच्छी है, चले ऑन करके देखते हैं। जब तक ये ऑन होता है तब तक मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या पड़ा है, क्या क्या है, ये क्या क्या नहीं है। इसके अंदर एक, जैसा कि देख सकते हैं, एक चार्जर है जो कंपनी की तरफ से आपको मिलता है। काफ़ी अच्छा चार्जर है, 500 मिली एम्पेयर का है और ये आपके मतलब बैटरी को भी नुकसान नहीं करता। उसके बाद इसके अंदर एक हैंड फ्री है जो एक नॉर्मल सी क्वालिटी की होती है। 2150 के फ़ोन में क्या मोबाइल आपको क्या कहती है। उसके बाद ये वो आई है लाइट पावर बैंक ट्रांसमीटर तार के पावर बैंक कैसे ट्रांसफ़र करते हैं इसके अंदर से। ठीक है, ये आप लगा सकते हैं इसको ऐसे और आगे इसको एज अ पावर बैंक यूज़ कर सकते हैं, वो भी हम देखेंगे। अब फ़ोन ऑन हो चुका है, अब हम इसके अंदर देखते हैं कि डबल सिम फ़ोन है। रिज़ल्ट भी अच्छा है, काफ़ी स्क्रीन भी अच्छी है, आप देख सकते हैं खुद। और इसके अंदर फीचर्स देखते हैं, इसकी टॉर्च लाइट देखते हैं। टॉर्च लाइट काफ़ी बड़ी है, शेप भी प्यारी है, ब्लू कलर का ड्रेस मैंने लिया था। इसके अंदर और फीचर्स क्या क्या हैं इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। इसका कैमरे का रिजल्ट देखते हैं। कैमरे का रिजल्ट भी बस सही है क्योंकि मैं अभी फ़ोन पे यूज़ कर रहा हूँ वीडियो बनाते हुए, तो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा, और काफ़ी अच्छा है। तो मतलब 2100 के फ़ोन में आपको दिया हुआ है, तो उन्होंने क्या क्या दे सकते हैं आपको। उसके बाद 3000 मिलियन पेज इसकी बैटरी है, 2 सिम इसके अंदर डलती हैं। काफ़ी अच्छा फ़ोन है, कोई प्रॉब्लम वगैरह इसके अंदर मुझे भी फील नहीं हुआ और 3 डेज़ से मुझे बैटरी बैकअप ये दे रहा है। आप देख